जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर मेरे को इस चैनल पे वक्त हुआ पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और क्लिक कर दिए बेल आइकन पे, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बिना दूर करिए, मेरा नाम है दिव्यांग, आप देख रहे हैं टेक्निकल दिव्यांग यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम आपको ऐसे 30 साउंड इफेक्ट सुनाने जा रहे हैं जिस पे कभी कॉपीराइट नहीं लगता, और आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे या फिर किसी भी यूट्यूब वीडियो में उसको अगर है ना आप यूज़ करते हो तो कॉपीराइट नहीं लगेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।